हेलो फ्रेंड्स, मैं पवन कुमार और आप देख रहे हैं P2S इलेक्ट्रो। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे हाथ में ये ओप्पो का एक सेट है। मॉडल है ओप्पो F19 प्रो। तो फ्रेंड्स, इस सेट में जो प्रॉब्लम है वो इसके रिंग की प्रॉब्लम है। इसमें रिंग नहीं बज रही है, कॉल के दौरान कोई रिंगिंग नहीं हो रहा है, या फिर हम कुछ यूट्यूब या कुछ म्यूज़िक वगैरह कुछ चला रहे हैं तो वो साउंड भी इसमें नहीं आ रही है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि कस्टमर ने हमें बताया कि इस सेट को कस्टमर ने ऑक्स में लगाया था, मानी कि बूफर में लगा दिया था। ऑक्स केबल जो है या जो इसका जो हेडफोन कनेक्टर जो है इसमें ऑक्स केबल लगा दी, और उसके बाद जो है इसमें ये आवाज़ आनी बंद हो गई। तो फ्रेंड्स, आज हम इस सेट को रिपेयर करने वाले हैं। देखिए फ्रेंड्स क्या होता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। हम टाइम पे मोबाइल रिपेयरिंग रिलेटेड वीडियो डालते रहते हैं जो आपके काफ़ी काम आ सकती है। तो फ्रेंड्स, वीडियो पे बने रहें। तो फ्रेंड्स, देखिए हमने इस मदरबोर्ड को निकाल लिया है, और ये यहाँ से इसकी जो कैप है ये भी हमने रिमूव कर दिया है। तो दोस्तों, इसमें जो ऑडियो की जो प्रॉब्लम है वो ऑक्स में लगाने के बाद आया, तो जाहिर सी बात है कि इसकी ऑडियो ऐसी है वो शॉर्ट हो गई है। तो फ्रेंड्स, इसकी जो ऑडियो आईसी है वो इस मेन पावर में ही इनबिल्ड है। तो हम इस आईसी को चेंज करेंगे MT6359P। हाँ, MT6359P इस आईसी को हम रिप्लेस करेंगे, और उसके बाद ये सेट ठीक हो जाएगा। देखिए दोस्तों कैसे होता है। यह है, सेट चालू हो चुका है। इसमें हमारी रिंग की प्रॉब्लम थी। अब हम इसको चेक कर लेते हैं कि इस समस्या का समाधान हुआ है कि नहीं है। तो ये हमने सेटिंग में साउंड को ओपन कर लिया है, और ये रिंगटोन को हम यहाँ से प्ले करके देख लेते हैं। तो जैसा कि आप सुन पा रहे हैं, प्रॉब्लम हमारी सॉल्व हो गई है। यहाँ साउंड है वो जनरेट हो गई है। तो फ्रेंड्स, एक बार फिर से मैं कहना चाहूँगा कि आपके किसी सेट में इस तरह की कोई प्रॉब्लम है तो आप हमसे संपर्क जरूर करें। वीडियो देखने के लिए थैंक्स।